बरगड़ जिला बरहागुड़ा विकास मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल रे कोविड रोगी व्यवस्था कोरोना रोगी 100 वेंटिलेटर सहित आईसीयू बेड्र शुभारंभ होइछे। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन रो सीएसआर फंड रु 11 कोटी 50 लाख टंकार अनुदान रे कार्यक्षम हेबो ए हॉस्पिटल वीडियो कॉन्फ्रेंस माध्यम उद्घाटन करिसेंती केंद्रमंत्री धर्मेंद्र प्रधान। पश्चिम ओडिशा रे कोरोना संक्रमितों चिकित्सा पई ए हॉस्पिटल सहायक हेबो। बरगड़र दासरी वीर राजू एवं गुनम रामचंद्र राव मेमोरियल ट्रस्ट सहायतार एठारे 70 आईसीयू वेंटिलेटर 50 मॉनिटर 200 नंबर सीरीज पंप एवं आनुषंगिक व्यवस्था रही। राज्य सरकार यथा संभव दायित्व नहीं चंती। स्वास्थ्य मूल दायित्व राज्य सरकार मेडिकल फैसिलिटी बढ़ू जो कथा सुरेश बाबू ये उल्लेख करले वेंटिलेटर तो हॉस्पिटल लगिला सिलिंडर पाई और कॉन्सेंट्रेटर पाई भी किछि पदक्षेप राज्य सरकार भी नहीं। आमे भी भारत सरकार आडू किछि से पाई व्यवस्था करा जाउची। तार छाड़ी की अंचल पाई माची कौन करा जाई परिबो ताकू हाथ को न लागिला पर्यंत कहवा उचित हबो नै, किंतु निश्चित भाबे आपनकर जो अपेक्षा अछि अंचल जो अपेक्षा अछि पश्चिम ओडिशा पाई वेंटिलेटर कॉन्सेंट्रेटर ऑक्सीजन युक्त बेड राज्य सरकार संगे मूलतः सहयोगी होगी रेमडेसिविर हो टोसिलिजुमा हो एगुड़ी अधिका केमती उपलब्ध हम टीका केमती अधिक आसो यही संकट क्षण में आम समस्त एकाठी की काम कर आवश्यकता। आज आम समस्त आम जिले में मु मुरली बाबू को धन्यवाद देवी। मु अनुरोध करती मुरली बाबू तुम्हें हॉस्पिटल बनैला बेले समस्त को एकाठी कर जिला प्रशासन जिलार सबू सरपंच टू आरंभ करके राज्यसभा पर्यंत सबू माननीय जनप्रतिनिधि मानू पचार परामर्श नियो कौन अधिका करा जाय परिबो तार योजना बाहर करो राज्य सरकार सामने रखो आम सामने रखो। मुरली बाबू से भले उद्यम करछन धन्य भलो persuading or directing the IOCL to supply 100 number of ventilators and rated bed in this hospital. This is a need of the hour. As we are all aware, the entire country is very seriously reeling under this corona crisis, and Odisha is no exception, and Barka district is also no exception. As we know, every day there are reports of thousands and thousands of people in this country being inflicted and affected by corona and COVID-19, and in our district also, Bargarh,